एक बार की बात है, एक बाघ जंगल में भूखा घूम रहा था। तभी उसे पेड़ पर एक बंदर दिखाई दिया। बाघ बोला, बंदर नीचे आ, मैं तुम्हें खा जाऊंगा। बंदर हंसते हुए बोला, बाघ महाराज पहले आप हाथ धो लीजिए, कोरोना चल रहा है। बाघ चौंका, कोरोना वो क्या होता है? बंदर बोला, वो एक बीमारी है जिससे जानवर भी बीमार हो सकते हैं। आप मांस मत खाइए, फल खाइए, सेहत बनी रहेगी। बाघ डर गया और चला गया फल खाने। सीख, अक्ल ताकत से बड़ी होती है। लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें।